आज तक का वर्ल्ड का सबसे बड़ा जो है अर्थक्वेक आज साउथ अमेरिका के वेनेजुएला में आया है। 7.5 मैग्नीट्यूड जो है रेंज रही है। दोस्तों ये इतनी रेंज होती है कि आप मान लो अमेरिका ने जब हिरोशिमा जापान में जब परमाणु बम फेंका था उससे भी 32,000 टन गुना आप मान के चलो कि इतनी तेजी से भूकंप जो है आया और 10,000 लोगों की मृत्यु मौके पे पाई गई। 1 लाख से ज्यादा मृत्यु की आशंका भी जा रही है और कई लोग तो ये भी बोल रहे हैं 10 लाख से ज्यादा लोग हो सकते हैं। दुख भरी बात यह है बच्चे और बूढ़े लोग जो हैं वो लाचार लोग ज्यादा मरे हैं इसमें।